जर्मन लॉट में हमारे पास इलेक्ट्रिक केटल आया है। कॉलेक्स इसका ब्रांड नेम है और ये ओरिजिनल जर्मनी का लॉट है। चेक कर ले, यहाँ पर इस पे मेंशन है। मैन्युफैक्चरिंग वगैरह इसकी चाइना में हुई है। बिल्ड क्वालिटी इसकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। 2 लीटर इसकी कैपेसिटी है और 1800 वाट की बिजली इस्तेमाल करती है। चेक कर ले, लिड इसका फुली ओपन हो जाता है, आसानी से इसे साफ़ कर सकते हैं और 2 से 3 मिनट के अंदर ये पानी को फुल उबाल लेती है। पानी उबलते ही ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाती हैं और यहाँ पर इसका ये ऑन ऑफ है। चेक कर लें, बिल्ड क्वालिटी और फिनिशिंग इसकी बहुत ज़बरदस्त है। 360 रोटेटिंग है। इसको आप एज ए नॉर्मल केटल भी यूज़ कर सकते हैं। चेक कर ले, काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन है इसका और ये इसका यूज़र मैनुअल है। लिमिटेड स्टॉक में हमारे पास अवेलेबल है, इसको मिस ना करें।